तो गाइस ये वीडियो उन लोगों के लिए वरदान हो सकता है जो लोग अपने वीडियो के लिए साउंड इफेक्ट ढूंढ रहे हैं। तो इस वीडियो में आप लोगों के लिए बहुत सारे साउंड इफेक्ट देने वाला हूँ। तो चलिए बिना किसी देरी के इसमें अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं।